डॉक्टर साहब, ये दायमी खांसी, ये कुछ बूढ़ों को एक ऐसी खांसी लगती है। मेरे हमसाये में ना एक खातून रहती हैं और पिछले 3 साल से चाहे सर्दियां हों गर्मियां हों उनकी खांसी नहीं ख़त्म होती। ठीक है, और वो इतना खांसती हैं कि वो हमारे घर तक उसकी आवाज़ आती है। डॉक्टर साहब, ये दायमी खांसी ये क्या होती है, क्यों होती है, इससे छुटकारा कैसे हासिल हो सकता सर, दायमी खांसी है? का मतलब आमतौर पे ये है कि वो खांसी जो 2 महीने से ज्यादा अच्छा, ये दायमी चलती जाए ना, ओके। चलती जाए, हम इसको क्रॉनिक कफ भी कह सकते हैं। हाँ, और मेडिकल के अंदर जो इसका दुरानिया है 2 महीने या 8 हफ्ते, जो इससे लंबी हो जाए फिर वो दायमी खांसी के अच्छा, जुमरे में आ जाती है। ठीक है, चाहे 3 महीने हो गए, 6 महीने हो गए, तीन ठीक है। साल हो गए, 10 साल हो गए। हुँ, अच्छा, जो दायमी खांसी है इसकी जो आम वजूहत है ना, वो 3-4 ही है बस। अच्छा, अगर उन पे थोड़ा सा गौर करें तो उसकी वजह तक भी पहुंचा जा सकता है। मैं आपको कुछ हिंट दे देता हूँ सर। जो हमारे नाजरीन के बड़े काम की बात है। अच्छा, वो वाली दायमी खांसी जिसमें मरीज को अक्सर जो है नाक शुड़ करना पड़ता है, नाक साफ करना हाँ, पड़ता हाँ। है, या हुँ, गले में खराश रहती है, हाँ, तो ये असल में नाक की और साइनस की सोजिश है, अच्छा, जिसको राइनोसाइनोसाइटिस कहते हैं। और वो सारा बलगम रेशा जो है ना वो गले में टिप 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 ठीक टिप है। टिप टिप गिरता रहता है और उससे खांसी टिप आती टिप चली बरसा पानी। और चलता रहता है। ठीक और है, उससे गले के अंदर जो है ना वो जो खराश रहती है ठीक है, उससे खांसी चली जाती है। ठीक है। असल में खांसी बजाते खुद क्या चीज़ है, ये अल्लाह ने हमें एक इनाम दिया है। अच्छा, खांसी का असल मकसद यह है कि हमारे हवा के रास्ते में नाक से लेके यहाँ तक अपर एयरवे हाँ, और यहाँ से नीचे लोअर एयरवे, हाँ, हवा के अलावा कोई चीज़ एक कतरा एक बूंद ना जाए। अच्छा। जब कभी हम खाना खाएं और बोल पड़े और उथू तो लग वो जाता हाँ, है, उथू लग जाता है। वो असल में खुराक का या पानी का एक जर्रा जो है ना हमारे वैसे उथू जड़ा ना ये हाँ, जो पंजाबी नहीं है वो नहीं समझ सकता, क्योंकि जिसको सर इसको उसको हम और इसको आसान कर देते हैं आज तो आपने कि बड़ा पुराना लफ्ज याद करवा दिया, बचपन में उथू लग जाता है। उथू लग गया। तो खुराक का जो जर्रा है, हाँ, पानी का जर्रा है, जब वो सांस के रास्ते में जाने की कोशिश करता है हम्म, तो जवाबी तौर पे फेफड़ा जो है उसको भाई बाहर चल, हाँ, बाहर निकल, हाँ। उसके लिए कफ रिस्पॉन्स अनवांटेड है होता ना, है। अनवांटेड। अनवांटेड है, हाँ, तो कफ रिस्पॉन्स जो है ना हमारा प्रोटेक्शन है। हाँ, अब प्रॉब्लम खांसी के साथ नहीं होती, प्रॉब्लम उस मसले की है जो हाँ, बार बार हुई जा रही है। अब हाँ। मसलन नाक से केरा बार बार गले में गिरता है और फेफड़े को जोर लगा के उसको परा धकेलना पड़ता है। बुनियादी तौर पे मैं अब आपकी कफ बात समझ गया। प्रोटेक्शन है, कफ तो आपको सिग्नल दे रहा है ना सिग्नल दे रहा है कि भाई कुछ है समथिंग इज रॉन्ग, रॉन्ग, कुछ कर लो, कुछ कर लो। कुछ कर लो, हाँ, कुछ कर अच्छा, लो। हम उसी खांसी को रोक रहे होते हैं। यानी जो मैसेंजर है जो हमें पैगाम दे रहा है उसी को कहते हैं उसकी आवाज बंद कर दो। सर मैं उस तरफ हाँ, कहता हूँ, एक तो ये हो गया ना कि जो जो कॉमन खांसी जो काफी ठीक टाइम है, में चलती है उसकी एक वजह है नाक की सोजिश। दूसरा ना जो खांसी जो बलगम के बजाय खुश खांसी चलती रहती है ना, हमारी मैदे की तेजाबियत अच्छा, गैर महसूस तरीके से ना, अच्छा, वो मैदा नीचे है, यहाँ से पहले सीने में आती है, अच्छा, खुराक की नाली के ठीक लिए, है, यहाँ से गर्दन में आती है और फिर हलक तक आती है। अच्छा, समुद्र के किनारे जितनी लहरें होती हैं सारी हाँ, एक जैसे तो नहीं होती, हाँ, सबसे जो तगड़ी लहर होती है वो समुद्र के किनारे तक आती है, बिल्कुल, बाकी रास्ते में खत्म हो बिल्कुल, जाती है। हाँ, तो मैदे की तेजाबियत वो जो सीधी गले तक आए और हमें एक बुरा जायका दे, बैड टेस्ट दे, तेजाबियत महसूस कराए, हम उसको तो बेकार समझते हैं। लेकिन जो छोटी छोटी लहरें होती है, छोटा छोटा मैदे का मवाद जो सीने में आ रहा होता है वो हमें पता नहीं चलता, वो खामोश तरीके से खांसी करा रहा होता है। अच्छा, कि मैदे की तेजाबियत सीने में चढ़ के ना सांस के रास्ते को टच करती है, अच्छा, छेड़खानी करती है या लंग्स में घुसने की कोशिश करती है, अच्छा, जिसके जवाब में फिर खांसी होती रहती है। ये दायमी खांसी की दूसरी बड़ी वजह है, मैदे की तेजाबियत। मैदे की तेजाबियत जो रिफ्लक्स बन के जो है ना वो ठीक चल है। रही होती है। तीसरा, कुछ लोगों के अंदर जो खांसी की ये दायमी खांसी की जो अगली वजह होती है वो जेन्युइनली उनके लंग्स में जख्म बन चुके होते हैं। ओके, जैसे दूसरे पेशेंट का मसला था, हाँ, तो उनमें रेशा बनता रहता है और रेशा जो है ना बार बार उनको निकालने के लिए फिर दायमी खांसी चलती रहती है। ये वाली जो दायमी खांसी है इसकी ज़्यादा सेहत के ऊपर, जिस्म के ऊपर इम्प्लीकेशंस हैं, ज़्यादा मसले हैं। तो इसलिए दायमी खांसी कोई भी हो, अब मरीज़ को या फैमिली को तो नहीं पता होगा, तो एक दफ़ा मुस्तकिल डॉक्टर से ज़रूर असेसमेंट करा लें कि ये दायमी खांसी किसी सीरियस कंडीशन की वजह से है या सादा मसला जैसे नज़ला ज़ुकाम जो है वही चलता जा रहा है। डॉक्टर साहब, ये जब दायमी खांसी या नज़ला ज़ुकाम का केस आता है, ये बुनियादी तौर पे शुरू में ईएनटी वाले के पास जाना चाहिए या पल्मोनोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए? सर बिल्कुल, अगर सर
चूंकि नाक कान गला जब हम बात बोलते हैं ना, तो फौरी तौर पे ज़हन पे ना नाक कान गले या ईएनटी के डॉक्टर साहब आते हैं, तो बात भी ठीक है। अगर तो इसके साथ नाक बंद हो रहा है, रेशा आ रहा है, गले में जा रहा है, तो ईएनटी के पास ही जाएगा। अच्छा, कॉमनली बात है। लेकिन जब इन वजह से खांसी मरीज को हो रही होती है, तो मरीज कफ के लिए पल्मोनोलॉजिस्ट के पास या चेस्ट के पास आता है। वो जब हम मुआयना करते हैं तो वहां से पता चलता है जड़ते है मसला, तो ये ईएनटी मुतल्लक है। और वैसे भी सांस का रास्ता जो है ना, चूंकि यहाँ से शुरू हो गया तो नाक, अंदर वाला नाक, हलक और फिर आगे लोअर एयरवे, सारा ये है सांस का रास्ता। यहाँ से ऊपर वाले हिस्से को ईएनटी डील करता है। अच्छा, और निचले को पल्मोनोलॉजिस्ट डील करता है। लेकिन खांसी जो अलामत है वो हमारे फेफड़े के मसले से भी खांसी पैदा हो सकती है, नाक के मसले और नाक के मसले से भी हो सकती है। ओके। तो खांसी वाला मरीज तो लामहाना जो है ना वो पल्मोनोलॉजिस्ट के पास जाता है। तो किसी के पास भी चला जाए, अल्टीमेटली तो तशखीस हो जाएगी, कम सेट हो जाएगा। अच्छा, एक आपने तेजाबियत बता दी जी, और दूसरा आपने राइनोसाइनोसाइटिस की बात कर दी। तीसरा जो है ना, कान में वैक्स होती है। अच्छा, कान में मैल है, वो फंस गई है, उसे दर्द हो रहा है, सुनाई नहीं दे रहा, ये तो सबको पता है। हाँ, लेकिन और बचपन जो कान साफ करने वाला रिवायत है आजकल नहीं है, नहीं वो अच्छा, लेकिन एक खांसी भी कर दी है। अच्छा, कान में और मैल, पता नहीं चलता इस बात का। अच्छा, खांसी चलती जा रही चली, कान में मैल जो होती है ना, उसमें कान में जो नर्व एंडिंग जो नस होती है, वो वेगस नर्व होती है। अच्छा, वही खांसी कराती है। तो चिंगारी यहाँ लगती है, लेकिन उसका शोला खांसी की जगह लगाया होता है। वैसे में जब कान को साफ किया जाए तो खांसी तो उस वक्त भी आती है। सर वो इसीलिए आती है। अच्छा, इसीलिए आती है कि जो कान के अंदर जो हमारी नस है, वही खांसी करने का बायस होती है। तो